अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ वाइट चिकन कौरमे की रेसिपी शेयर करूंगी। इस रेसिपी के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो ये हैं। ये 1 केजी मेरे पास चिकन है, 1 किलो के करीब। 4 टेबल स्पून के करीब दही है, 4 टेबल स्पून के करीब क्रीम है, 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है और ये 1 चम्मच लेमन का जूस है। और मसालों में मेरे पास सूखा धनिया है 1.5 टेबल स्पून, काली मिर्चें हैं 1.5 टेबल स्पून, सफ़ेद मिर्चें हैं 1.5 टेबल स्पून, भुना कुटा ज़ीरा है 1.5 टेबल स्पून, नमक है 1.5 टेबल स्पून और ये खड़े गरम मसाला है जिसमें बड़ी इलायची है, दालचीनी है, लौंग है और ये छोटी इलायची है। और ये मेरे पास 2 टेबल स्पून बादाम का पाउडर है, 2 टेबल स्पून काजू का पाउडर है और 2 टेबल स्पून सूखे हुए जो चने होते हैं उसका पाउडर है, भुने हुए जो चने होते हैं। और आधा कप के करीब मेरे पास ये कुकिंग ऑयल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल चला जाएगा सारा और इसमें ये खड़े मसाले जाएंगे। इसको 1 मिनट के लिए गर्म करते हैं, फिर इसमें हम अपना चिकन डाल देंगे। ऑयल गर्म हो गया, अब इसमें चिकन डालेंगे। चिकन को बस हमने इसका कलर ही चेंज करना है, चिकन को भूनना है और इसमें भी फिलहाल कोई मसाले नहीं जाएंगे। पहले चिकन को अच्छे से भून लें, इसको वाइट कर लें सारा, तो फिर इसमें बाकी मसाले जाएंगे। इसको तेज़ आंच पे हम भूनेंगे तकरीबन 7-8 मिनट के लिए। ये देखिए तकरीबन मुझे 6 मिनट लगे हैं इसको भूनते हुए और आप देखिए इसका कलर सारा चेंज हो गया, कितने अच्छे से ये भून गए। अब इसमें हम अपना लहसुन अदरक डाल देंगे, इसको अच्छे से भूनते हैं जब तक इसका पानी खुश्क नहीं हो जाता, लहसुन अदरक चिकन के साथ मिलके भुन नहीं जाता, तब तक इसको 2-3 मिनट और पकाएंगे। ये अब लेमन जूस जाएगा, इस पर लेमन जूस के साथ इसको हम दही डाल देंगे। दही डाल के सारे मसाले डाल के तो भूनते हैं। ये लहसुन अदरक का पाउडर, काली मिर्चें, सफ़ेद मिर्चें, भुना कुटा ज़ीरा, नमक, ये बादाम का पाउडर, ये काजू का पाउडर, ये चने का पाउडर, इन सबको भूनते हैं। 2-3 मिनट इसको मज़ीद भूनते हैं सब चीज़ों को डाल के। ये आप देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रेवी बन गई है। तकरीबन इसको मैंने 5 मिनट दही मसाले डाल के सारा भुना है। तो जब हमने क्रीम डालनी है तो चूल्हे को बंद कर देना है, क्रीम डाल के चूल्हा बंद कर देना है। तो फिर इसको हम डिश आउट करते हैं। ये मैं आपके सामने क्रीम डालती हूँ। क्रीम डाल के एक दफ़ा हिला के बस इसको चूल्हे को बंद कर देना, फिर ज़्यादा नहीं इसको पकाना। देखिए वाइट कौरमा बिल्कुल हमारा तैयार होगा, कितना अच्छा कितना मज़े का लग रहा है। अब इसको हम अपने डिश आउट करेंगे। इस डिश को ज़रूर ट्राई करें और बिल्कुल ये स्टेप फॉलो करें, आपकी डिश बहुत मज़े की बनेगी। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।